आपको बिल्डिंग दिख रही है, अच्छी तरह देख लें एक बार। बिल्डिंग कितनी दूर है, अकेला खड़ा हूँ, अकेला ही, ये देख सकते अच्छी तरह देख लेंगे और कैमरा कभी आपको लगता हो। और ये मेरी आपको परछाई दिख जाएगी, ये रहा अकेला बिल्कुल ठीक सामने। और बिल्डिंग से कितना दूर आ चुका हूँ, बिल्कुल ठीक सामने देख पा रहे हैं। मैक्सिमम 100 मीटर का फासला होगा, कम से कम भी, आपको दिखाने के लिए थे, ताकि कुछ युवा वहाँ पर बैठे थे। जाने की ज़रूरत मैं भी नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे भी अपनी जान प्यारी है, सेफ्टी है, घर बार है। पर इस समय तस्वीरें देख पा रहे हैं। हॉन्टेड का तो पता नहीं, हॉन्टेड होता होगा तो होता होगा, कुछ लोगों का मानना है, पर ऐसा कुछ भी नहीं दिखा। लोग बताते हैं 11-12 बजे के बाद यहाँ जाओ तो कुछ आवाज़ आती है। कुछ लोगों का ऐसा बताना था कि आवाज़ें वगैरह आती है, क्योंकि काफ़ी लोगों की जान जा चुकी है ट्रेन की चपेट में आने से। अब यहाँ पर इस इलाके में पूरी तरह सुनसान इलाका देख पा रहे हैं, बिल्कुल पूरी तरह से। ये देख लीजिए चारों तरफ, पर अभी भी देख सकते नशेड़ी किस प्रकार जाते हुए और पास जाने की कोशिश ना तो हम भी करेंगे, क्योंकि हमें भी कहीं ना कहीं ख़तरा है। सो आपको यही दिखाना था। जिस समय डबल फाटक के पास मौजूद हूँ, नशेड़ी इकट्ठा होकर बैठे हुए थे, एक देख सकते जाता हुआ बिल्कुल ठीक सामने। और उस तरफ उस दीवार के बिल्कुल पास में 8 से इस समय मौजूद हूँ हिसार के डबल फाटक के पास। बिल्कुल सुनसान और वीरान पड़ा पूरा का पूरा इलाका। अंकित भाई अच्छी तरह दिखा दे एक बार। अब कुछ लोग कहते हैं कि डबल फाटक के पास ऐसा बताया जाता है कि मैं कोई भ्रम या किसी के मन में डर पैदा नहीं कर रहा। लोगों का ऐसा कहना है कि डबल फाटक के बाद काफ़ी सारे इंसिडेंट्स हुए हैं, काफ़ी लोगों की जान गई है। तो कुछ बताते हैं, ऐसा बताया जाता है कि कुछ आवाज़ें आती है, कुछ शोर शराबा कईयों को सुनाई देता है। सो फिलहाल इस समय HBN की टीम पूरी डबल फाटक पर मौजूद है। इलाका पूरी तरह सुनसान बियाबान है। आगे पीछे के हालात दिखाने की कोशिश करूंगा। जहां जहां आपकी नज़र जाएगी वहां पर बिल्कुल सुनसान दिखेगा। डर सिर्फ और सिर्फ नशेड़ियों का, असामाजिक तत्व लोग जितने भी हैं जो रात के समय में घूमते हैं अकेले या 1-2 व्यक्तियों को देखते हैं और 8-10 के झुंड में टारगेट कर लेते हैं, सो उनका खतरा है। अन्यथा पूरी तरह सुनसान है, खाली है, वीरान है। आपको एक बार दिखाने की कोशिश भी करूँगा अच्छी तरह की। दूसरी तरफ भी दिखा दें, पेट्रोलियम भी पड़ते हैं, बड़े बड़े तेल के टैंक्स वगैरह परली तरफ हैं, बिल्कुल सुनसान। लाइटें चस रही है प्रशासन की ओर से जो लगाई गई है, एक बार बिल्कुल ठीक सामने इस समय तस्वीरों में देख पा रहे हैं। सो चलते हैं, आपको कुछ थोड़ा बहुत एक बार दिखाने की कोशिश करते हैं। ऐसा कुछ नहीं कि कोई आपको कोई और डर वगैरह हो, पर सिर्फ डर इस चीज़ का ही है कि नशेड़ी या सामाजिक तत्व जितने भी हैं उन लोगों का। इस समय रेलवे का जो यहाँ पर एक बूथ पड़ता है, ठीक सामने देख पा रहे हैं बूथ, वो बूथ के जो अंदर कर्मचारी है वो भी रात के समय गेट को अंदर से बंद कर सोता है, ताकि भगवान ना करे कोई दुर्घटना किसी के साथ भी घटे। सो एक बार मैं आपको अच्छी तरह दिखाने की कोशिश करूँगा। लोकेशन देख पा रहे हैं, बिल्कुल सुनसान। क्राइम रेट है शहर भर में, अगर बात करें क्राइम दिन ब दिन शहर में बढ़ता जा रहा है। जहाँ जहाँ आपकी नज़र रहेगी वहाँ आपको क्राइम देखने को मिलेगा, क्योंकि नशे का कारोबार दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते हुए नशेड़ी ऐसी जगहों पर अकेले घूमते फिरते भटकने को आपको मिल ही जाएंगे हर जगह। इस हर शहर के किसी भी कॉर्नर की अगर बात करूं, तो फिलहाल जितने भी शहरवासी इस समय लाइव वीडियो को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, और साथ ही साथ आपकी क्या राय है कमेंट अपनी राय रखना ना भूलें। इस समय तस्वीरें देख पा रहे हैं, देखते जाएँ, कुछ दिखाने की कोशिश करूँगा। इलाका पूरा सुनसान है। लोग बताया जाता है कि डबल फाटक की तरह एक बार दिखाता हूँ मैं आपको, देख पा रहे हैं बिल्कुल ठीक सामने डबल फाटक है। थोड़ा कैमरा ब्लर हो रहा है आज, एक बार एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा, बिल्कुल ठीक सामने दिख गया आपको। बताया जाता है कि अकेला कोई भी व्यक्ति रेडी वाला फड़ी वाला यहाँ से जब भी गुजरता है तो असामाजिक तत्व नशेड़ी ने कहा जाता है। और अभी भी आपको नशेड़ियों को घूमते हुए आप यहाँ पर इस इलाके में पूरी तरह सुनसान इलाका देख पा रहे हैं, बिल्कुल पूरी तरह से। ये देख लीजिए चारों तरफ, पर अभी भी देख सकते नशेड़ी किस प्रकार जाते हुए और पास जाने की कोशिश ना तो हम भी करेंगे, क्योंकि हमें भी कहीं ना कहीं ख़तरा है। सो आपको यही दिखाना था। जिस समय डबल फाटक के पास मौजूद हूँ, नशेड़ी इकट्ठा होकर बैठे हुए थे, एक देख सकते जाता हुआ बिल्कुल ठीक सामने। और उस तरफ उस दीवार के बिल्कुल पास में 8 से 7 लोग बैठे हुए हैं इस समय तस्वीरों के माध्यम से। और दोबारा दिखा देता हूँ आपको, अच्छी तरह आप देख लें। इस समय ये थोड़ा ब्लर हो रहा है कैमरा, फिर भी देखने की कोशिश करें, अच्छी तरह देखते जाएँ एक बार। बिल्कुल ठीक सामने वो जाता हुआ बिल्कुल ठीक सामने। सो फिलहाल शहरवासी प्रदेशवासी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, थोड़ा सेफ रहें, सुरक्षित रहें। और ऐसी जगहों से जब भी भगवान ना करे आपको लगता हो, कोशिश यही करें कि आप अकेले न गुजरें। किसी व्हीकल पर आप हों, 2 से 3 की संख्या में आप हों, थोड़ा रूल टूट भी जाए पर जान तो कहीं ना कहीं बचे।
अकेले 9 इलाकों से गुजरे हैं, देख सकते हैं। रेलवे की अगर बात करूँ, यहाँ पर बूथ बना हुआ है, आपको एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा मैं। ये बूथ के मेंबर भी अगर बात करूँ, हो सकता है लॉक लगा हो, बाकी देखने में आया था कि इस समय यहाँ मौजूद था कोई। अच्छा, अब जा चुके हैं, लॉक लगा कर देख सकते हैं ठीक सामने, अच्छी तरह देख लें, लॉक लगा हुआ है गेट के ऊपर, बिल्कुल बिल्कुल ठीक सामने। और एक ऐसा इलाका शहर का, लगभग क्राइम दिन ब दिन शहर में बढ़ता जा रहा है। जितने भी जनता भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, HBN की टीम हिसार शहर की हर एक जगह आपको रोज़ाना रात के समय दिखाएंगे। और आप अपनी राय रखना ना भूलें कमेंट में, क्या लगता है आपको इस समय की अगर बात करूं, समय 11 बजे का हो चुका है। 11 बजे देख सकते हैं इक्का दुक्का लोग जाते हुए आपको दिखेंगे, पूरी तरह से सुनसान। वो भी आपको पैदल कोई नहीं दिखेगा, 1 से 2 की संख्या में एक्टिवा बाइक्स पर। सो कृपया कर अकेले आने की गलती भी ना करें ऐसे इलाकों में, जितने भी मेरे भाई बहन हैं, क्योंकि नशेड़ी परली तरफ आपको अभी अभी दिखाया था मैंने कि नशेड़ी बैठा हुआ था जो यहाँ से गुजर रहा था। सो दूसरी तरफ दिखाने की कोशिश करूँगा दूर से ही, ताकि पास जाने में मुझे भी खतरा है कहीं ना कहीं। सो फिलहाल ऐसी गलती ना मैं खुद करूँगा और ना ही मैं किसी मेरे भाई बहन को सलाह दूंगा। बिल्कुल ठीक सामने आपको एक बार थोड़ा कोशिश करूँगा दिखाने की, ये डबल फाटक है, देख लें। अभी मैंने फ्लैश चसाई है ताकि मोबाइल की अच्छी पकड़ हो सके। धीरे धीरे करके आपको दिखाने की कोशिश करूँगा एक बार। ये बाउंड्री देख सकते हैं आप, दीवार बिल्कुल ठीक सामने आपको दिख रही है। इस बाउंड्री के थोड़ा सा आगे जाते हुए झाड़ियाँ वगैरह उगी है। थोड़ा कैमरा बार बार आज पता नहीं ब्लर क्यों हो रहा है, अन्यथा हॉन्टेड वगैरह की जो बात कही जा रही है, ऐसा कुछ भी यहाँ पर दिखा नहीं अब तक। तो फिलहाल 11 बजे का टाइम हो चुका है। अकेला और एक टीम का मेंबर मेरे साथ मौजूद है, उसके अलावा यहाँ पर कुछ भी नहीं दिख रहा, कोई भी हॉन्टेड चीज़ या ऐसा कोई आवाज़ वगैरह साउंड। सो ऐसे जितने भी वहम है, ठीक है, मजाक नहीं उड़ा रहे किसी भी चीज़ का, जिस व्यक्ति का जहाँ पर मन टिका हो, विश्वास हो। पर अन्यथा फिलहाल अभी की बात करूँ, अभी कोई यहाँ पर ऐसी कोई चीज़ दिखी नहीं। कैमरा बताया जाता है, कहते हैं कि कैमरे में अगर बात करें ब्लर वगैरह एकदम से हो जाना, कुछ बताया जाता है कि जितने भी ये चीज़ें होती है, अगर बात करें पैरानॉर्मल जिसे कहा जाता है, पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन जितने भी टीम्स, जितने भी यूट्यूबर्स हैं करते हैं मशीनों के साथ गोश्त पकड़ने का दावा, उनमें बताया जाता है कि कैमरा ब्लर होना बार बार एक ही लोकेशन पर कुछ ना कुछ संकेत होते हैं, ऐसा बताया जाता है। सो आगे एक बार मैं जाने की कोशिश नहीं करूँगा, पर थोड़ा बहुत आपको दिखा देता हूँ और कोशिश मेरी पूरी रहेगी अपनी तरफ से आपको दिखाने की। डबल फाटक के पास मौजूद हूँ, 11 बजे से ऊपर का 11 प्लस का टाइम हो चुका है अभी, बिल्कुल ठीक सामने। और अकेला हूँ इस समय, आसपास देख लें मेरे कोई भी नहीं है। टीम मेंबर बिल्कुल ठीक सामने दूर खड़ा है, ताकि अगर कोई भगवान अगर 19-21 कोई मिस हैपनिंग होती है तो मुझे बचा सके। बिल्कुल ठीक देख पा रहे हैं, लाइटिंग फाइटिंग है, रेलवे की ओर से लाइटों का पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, बिल्कुल ठीक सामने एक बार देख लें अच्छी तरह से। पर उस तरफ बैठे हैं नशेड़ी, मैं आपको जो बता रहा था ना, बिल्कुल। अब आपको एक बार कुछ कोशिश करूँगा दिखाने की। ये आपको पत्थर के मटेरियल दिख रहे हैं, बिल्कुल ये रेलवे के जो पटरियों पर बिछे होते हैं पत्थर की दीवार बनी हुई है टेम्परेली, उन दीवार के पीछे बैठे थे। एक व्यक्ति अभी भी गुजरा भी था, वीडियो में आपने देखा होगा। अच्छी तरह देखते जाएं, कोशिश रहेगी मेरी थोड़ा एक बार आपको क्लियर करने की। थोड़ा कितनी दूर आ चुका हूँ, थोड़ा थोड़ा करके भी मैं देख सकता हूँ, बिल्कुल अभी भी कुछ दूर हूँ मैं, 100 मीटर तो नहीं कह सकते, पर 50 से एक मैक्सिमम। पूरा इलाका देख सकते सुनसान भी है, बान होता हुआ इस समय। और ऐसे इलाकों में ही नशेड़ी कहीं ना कहीं अपना नशे का कारोबार चलाते हैं, नशे की दुकान को खोलते हैं। रात के समय में उनकी बूनी बट्टे होते हैं जिसे कहा जाता है, रात के समय दुकान खुलती है, बैठते हैं, नशा करते हैं, बताया जाता है ऐसा। सो आपका क्या मानना है, कमेंट अपनी राय रखना ना भूलें। अच्छी तरह देख ले, लोकेशन बिल्कुल ठीक सामने तस्वीरों में देख पा रहे हैं, दूर दूर तक जहाँ जहाँ आपकी नज़र रहेगी बिल्कुल सुनसान इलाका पूरा पूरा, बिल्कुल। और अभी देख रहे बिल्डिंग से मैं काफ़ी दूर हूँ, वो बिल्कुल आपको बिल्डिंग दिख रही है, अच्छी तरह देख लें एक बार। बिल्डिंग कितनी दूर है, अकेला खड़ा हूँ, अकेला ही, ये देख सकते अच्छी तरह देख लेंगे। और कैमरा कभी आपको लगता हो, और ये मेरी आपको परछाई दिख जाएगी, ये रहा अकेला बिल्कुल ठीक सामने। और बिल्डिंग से कितना दूर आ चुका हूँ, बिल्कुल ठीक सामने देख पा रहे हैं। मैक्सिमम 100 मीटर का फासला होगा, कम से कम भी, आपको दिखाने के लिए थे, ताकि कुछ युवा वहाँ पर बैठे थे। जाने की ज़रूरत मैं भी नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे भी अपनी जान प्यारी है, सेफ्टी है, घर बार है। पर इस समय तस्वीरें देख पा रहे हैं, हॉन्टेड का तो पता नहीं, हॉन्टेड होता होगा तो होता होगा, कुछ लोगों का मानना है, पर ऐसा कुछ भी नहीं दिखा। लोग बताते हैं 11-12 बजे के बाद यहाँ जाओ तो कुछ आवाज़ आती है। कुछ लोगों का ऐसा बताना था कि आवाज़ें वगैरह आती है, क्योंकि काफ़ी लोगों की जान जा चुकी है ट्रेन की चपेट में आने से। सो फिलहाल बताया जाता है आज उसी मिथ को तोड़ने के लिए HBN की टीम निकली थी। अभी तक तो ऐसा कुछ दिखा नहीं कि कोई यहाँ पर ऐसा कुछ दिखा हो, अच्छी तरह देख लें।
सो फिलहाल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें और आपकी क्या राय है कमेंट अपनी राय रखना ना भूलें। इस समय तस्वीरें देख पा रहे हैं, वीडियो को शेयर जरूर कर दें। जितने भी भाई बहन हैं HBN हिसार ब्रेकिंग न्यूज़, दोबारा सुन ले, HBN हिसार ब्रेकिंग न्यूज़ को सपोर्ट करें, सच की आवाज़ को बुलंद करें, दबने नहीं देंगे किसी भी हालातों में। थोड़ा आपको दूसरी तरफ भी ले जाकर एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा मैं। ये इक्का दुक्का लोग गुजरते जा रहे हैं यहाँ से, अगर बात करूँ ठीक सामने, एक बार थोड़ा सा आपको उस तरफ एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा, लेकर चलता हूँ थोड़ा सा। देख सकते हैं बाइकों पर लोग, फैमिलियाँ जाती हुई इस समय, बिल्कुल ठीक सामने, अच्छी तरह देख लें एक बार। थोड़ा आपको लेकर चलता हूँ, इस तरफ भी दिखा देता हूँ एक बार। बिल्कुल अकेला इस समय नज़ारा आपको दिखा रहा हूँ हिसार शहर का, अच्छी तरह देख लें। अब यहाँ पर कुछ अंधेरा है और नीचे भी नहीं दिख पा रहा कि है तो है क्या। लाइट से सही रहता हूँ ताकि मेरे को भी एक आइडिया रहता रहे कि नीचे पड़ा तो पड़ा क्या है। अच्छी तरह देख ले, बिल्कुल ठीक सामने, बिल्कुल ठीक सामने। जितने भी शहरवासी प्रदेशवासी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट अपनी राय रखना ना भूलें कि आपका क्या मानना है। बिल्कुल ठीक सामने, अच्छी तरह देख लें और अकेले आने की गलतियां न करें। कोई आप हवाबाजी में या किसी के बहकावे में आकर कि भाई दम है अकेला जाके दिखा, ऐसी गलती न करें। सेफ रहें, सुरक्षित है, इस चीज़ में कोई बहादुरी नहीं है आपके अकेले में ऐसे कहने से। बस यही कामना करते हैं, वीडियो को शेयर जरूर करें।